बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको ये दालचीनी का कहवा बनाएंगे जो बच्चों को नज़ला ज़ुकाम और खांसी हो जाती है। ये पिलाने से बच्चे बिल्कुल ठीक हो जाते हैं, उनका नज़ला ठीक हो जाता है, कोई दवाई और देनी नहीं पड़ती। तो ये 4 कप पानी डाला है, तो ये 2 स्टिकें जो है दालचीनी की डालने लगी। तो ये पकता रहेगा, पक के ये बिल्कुल 1 कप 2 रह जाएंगे तो फिर हम जो है ये बच्चों को देंगे। ये अब घंटा डेढ़ पकेगा, जितना आस्ता इसको पकाएंगे इतने ही ये बहुत अच्छा इसका असर निकलेगा। तो ये जब पक जाएगा फिर मैं आपको दिखाऊंगी किस तरह का इसका कलर हो गया है। फिर बच्चों को इसमें शहद डाल के दें, चीनी डाल के दें, आधा कप पिला दें बच्चों को रात को, तो बिल्कुल नज़ला ठीक हो जाता है। देखें जी, माशाल्लाह हमारा दालचीनी का कहवा तैयार हो गया है और कैसा कलर आया है इसका। दालचीनी के बहुत फ़ायदे हैं, इससे कोलेस्ट्रॉल कम होता है, वज़न कम होता है। नज़ला ज़ुकाम लगा हुआ बच्चों को तो ये कहवा बना के दें तो बिल्कुल ठीक हो जाता है। और भी बहुत सारे फ़ायदे हैं, आप लोग सुनते ही रहते हैं, तो ये लाजमी सर्दियों में बच्चों को कहवा दें। जैसे कि हमने 4 कप पानी के रखे थे और 2 कप रह गए हैं, इसको बेशक बना के आप स्टील के किसी बर्तन में रख दें, 2 दिन पिए 3 दिन पिए, इसको कोई वो मसला नहीं होता। और हम तो बना के रखते हैं तो बच्चों को देते रहते हैं आधा आधा कप, और बच्चे हमारे तो शौक से पीते हैं। अभी इसमें 1 चम्मच शहद की मिला के पी सकते हैं, जिसको शहद पसंद नहीं वो चीनी डाल के पी सकते हैं, और बिल्कुल बच्चों के सीना जो है एकदम साफ़ हो जाता है। तो एक दफ़ा ज़रूर बना के पीजिएगा। मेरी तरफ से अल्लाह हाफिज़, दुआओं में याद रखिए।